एक शहर में रहने वाली बिल्ली को लोगों की मदद करना पसंद था। वो इंसानों को अस्पताल जाते देखती और डॉक्टर बनने का सपना देखने लगी। उसने चोरी छिपे मेडिकल किताबें पढ़ीं। जब जंगल में एक हिरन घायल हो गया तो बिल्ली ने पट्टी बांधी और दवा लगाई। धीरे धीरे जानवर ही नहीं, इंसान भी उसके पास आने लगे। वो सबकी सेवा बिना पैसे के करती। लोग उसे डॉक्टर बिल्ली कहने लगे। उसकी दया और सेवा भावना ने सबका दिल जीत लिया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें।